इंदौर के लक्ष्मीबाई रेलवे स्टेशन से आगे लोडिंग वाहन और ट्रेन में भिड़ंत हो गई, जिससे लोडिंग वाहन पूरी तरह से चकनाचूर हो गया। लोडिंग वाहन और ट्रेन की जोरदार भिड़ंत होने की वजह से लोडिंग वाहन पूर्ण रूप से क्षतिग्रस्त हो गया। ट्रेन और लोडिंग वाहन की भिड़ंत की सूचना मिलते ही जीआरपी पुलिस और आरपीएफ पुलिस के अधिकारी पुलिसकर्मी पहुंचे और प्रकरण दर्ज किया और फिर जांच शुरू की। गनीमत रही कि लोडिंग वाहन में सवारियां नहीं थी और ड्राइवर ने कूदकर अपनी जान बचा ली। अगर सवारियां होती तो एक बड़ा हादसा हो सकता था। अधिकारियों ने प्रकरण दर्ज कर ट्रेन को रवाना किया। मेहनत कर सकते हैं। अरे पटरी पे ये टिका है ना, ये टिका है, आ जाएगी। सब्बल लगाना पड़ेगा, आ जाएगी आगे आ गया। सर ट्रेन पीछे करवा लो बस। क्या भैया? अरे भैया आपके पास मोबाइल है ना? मेरा भी ले लो, यहाँ से हट जाना है थोड़ा। ब्यूरो रिपोर्ट, वॉइस ऑफ राइट।